गुड मॉर्निंग। जय भोलेनाथ। आप परिसर किलेश्वर परिसर देख रहे हैं। ये जून का माह है। इस जून के महीने का असर देखिए आप। सामने जो आपको दिख रहा है वो सीआरपी का एरिया आ गया। ये सीआरपी के द्वारा ही दी गई सब भूमि है। अब ये नाले का हाल देखिए आप। नाला सूख गया है। ये सूख गया है। ये यहाँ बिन पानी सब सून। तो पानी का कितना महत्व है। हम प्रभु से प्रार्थना कर रहे हैं कि मानसून आए, शीघ्र आए और इस एरिया को हरा भरा कर दे, ज़मीन की प्यास को बुझा दे और इस नाले में फिर पानी का प्रवाह शुरू हो जाए। यही कामना है, प्रभु से यही कामना है। यही कामना के साथ, मंगल कामना के साथ मैं आपको गुड मॉर्निंग करता हूँ। जय भोलेनाथ। जय हो आपकी। जय हो प्रभु। जय हो प्रभु। नमस्कार नमस्कार नमस्कार।